तो चलिए दोस्तों हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो ये मैंने बोनलेस कीमा बनाया हुआ है, 500 ग्राम है ये कीमा। और ये 1 टेबल स्पून मैंने गाजर लिए हुए हैं, 1 टेबल स्पून ये बीन ली हुई है मैंने। और ये 1 टीस्पून मैंने हरी मिर्चें, कुछ 4-5 हरी मिर्चें मैंने काट कर ली हुई है, आप अपने स्वाद के हिसाब में डालिए। और एक मीडियम अनियन लिया हुआ है फाइनली चॉप करके। और ये थोड़ी कोरिएंडर लीव्स ली हुई है फाइनली चॉप करके। और ये कुछ 3-4 ब्रेड्स का मैंने ब्रेड क्रम्स बनाए हुए हैं। हाँ, और ये 1 टीस्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। और ये सूजी है, ये मैंने 1 टेबल स्पून सूजी ली हुई है। और ये मिक्स हर्ब्स है, ये बस मैंने क्वांटिटी नहीं देखी है, बस थोड़ा सा ले लिया है। और ये चिली फ्लेक्स है, ये मैंने 1/2 टीस्पून लिए हुए। ब्लैक पेपर पाउडर लगेगा 1/2 टीस्पून। और ये रेड चिली सॉस हमें उसमें डालने के लिए 1 टीस्पून लगेगा। तो चलिए आगे का प्रोसेस कर लेते हैं।